Hello students, welcome to my channel. In the last lecture we have discussed Hartley oscillator. Now in this lecture we will discuss phase shift oscillator. Before discussing phase shift oscillator in detail, firstly we will draw its circuit diagram. Clear? So now what we have a common NPN transistor in common emitter biasing mode, and we have a voltage divider biasing circuit. This is a resistance R1, this is a resistance R2. Clear? We have a parallel network of RE and CE. This is CE and this is RE. Clear? And these are grounded. Clear? So now we will use here one more resistance which is called as capacitor resistance. Clear? So this is called as collector resistance, and they are further connected to VCC. Clear? So now this is a simple voltage divider biasing circuit using NPN transistor in common emitter biasing mode. Clear? So now this will act like as an amplifier. Further, we have a network of three capacitors and three resistances. Clear? So we have capacitor C and this is a resistance R. Further, we have a capacitor C and this is a resistance R. They are connected and further grounded. Clear? They are connected and grounded. And then we have again one more capacitor and one resistance which is connected to the base of the amplifier in this way. Clear? So current will flow in this direction. Clear, bachcho? So this is capacitor C and this is again C. These two resistances are capital R and the last resistance is R dash, and its value is how much, bachcho? This is R minus HIE. Why I am using this different resistance from these two, that we will understand in the equivalent circuit of this amplifier. Clear? So now in this case, agar hum isko bachcho simple explain kare circuit mein kya kya laga hai. This is what? This is common emitter amplifier which is connected in the voltage divider biasing arrangement, and this is what? A network of three capacitors and three resistances. Clear? Bacho, agar hum yahan pe koi input de yahan pe, like this, we know that transistor will produce output and this will be in 180 degree phase difference in common emitter transistor. Output is out of phase, means phase difference between input and output. Kitna hota hai bachcho wo? Output is 180 degree. ठीक है? But हमने last time Hartley oscillator में भी देखा था, जब इस तरह के oscillators के साथ हम oscillations पैदा करते हैं, these oscillations are damped in nature. तो हमें क्या करना पड़ता है बच्चों, उनको undamped बनाने के लिए output में से कुछ component of voltage हमें फीडबैक देना पड़ता है. ठीक है? सो अगर हम फीडबैक करवानी है तो वी नो दैट हमें किस तरह की फीडबैक चाहिए. वी नीड पॉजिटिव फीडबैक. ठीक है? दिस सर्किट इज प्रोड्यूसिंग 180 डिग्री फेज शिफ्ट. इट मींस दैट अनदर 180 डिग्री फेज शिफ्ट इज प्रोवाइडेड बाय द आरसी सर्किट. क्लियर? इट मींस दैट एडिशनल 180 degree phase is provided
by the तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों 180 डिग्री फेज शिफ्ट तो पैदा कर दिया एम्पलीफायर ने और बाकी जो बचा 180 डिग्री था वो किसने पैदा कर दिया आरसी सर्किट ने. क्लियर. सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस 180 डिग्री फेज शिफ्ट बाय द आरसी नेटवर्क. ठीक है, एक चीज आपने पढ़ी होगी बच्चों छोटी क्लासेस में, अगर हमारे पास इस तरह से कोई एलसीआर सर्किट है देन इट विल प्रोड्यूस द फेज शिफ्ट विच इज गिवन बाय टेन ऑफ फाई विच इज इक्वल टू वी एल माइनस वी सी डिवाइडेड बाई वी आर. क्लियर. बट इस केस में बच्चों हमारे पास क्या है, एक तो कैपेसिटर है और दूसरा हमारे पास क्या है रेजिस्टेंस है. ठीक है, सो इन दिस केस द फेज शिफ्ट इज गिवन बाई वी सी बाई वी आर. क्लियर. ये तो मैंने आपको बताया एलसीआर सर्किट जो हमने प्लस टू में पढ़ा था. ठीक है, बट इन अवर सर्किट वी हैव कैपेसिटर एंड रेजिस्टेंस देन दे विल प्रोड्यूस द फेज शिफ्ट ऑफ वी सी बाय वी आर. ठीक है, वी सी इज व्हाट बच्चों, दिस इज आई एक्स सी एंड दिस इज व्हाट आई आर. तो टेन फाइव बच्चों हमारा कितना बना, टेन फाइव इज आई आई कैंसिल हो गया, दिस इज एक्स सी बाय कैपिटल आर which is 1 by omega c r. clear. so what will be the phase shift provided by the RC circuit, it will depends upon the value of frequency, capacitance and the resistance. clear. so now isme kya hota hai bachcho, for a particular frequency c and r are adjusted such that phi is 60 degree. What is the meaning of this statement बच्चों, हम क्या करेंगे for a particular frequency, but for a particular frequency we will select the value of c and r in such a way that the value of a phase shift by one c and r pair is how much 60 degree. ठीक है, और हमें पैदा कितना करना है बच्चों इसमें phase difference 180 degree. तो हमने क्या किया, एक जो आरसी का कॉम्बिनेशन है दैट इज प्रोड्यूसिंग 60 डिग्री फेज डिफरेंस. तो हमने इसके यहाँ पे कितने कॉम्बिनेशन लगा लिए, तीन कॉम्बिनेशन लगा लिए ताकि ये टोटल फेज डिफरेंस कितना पैदा कर दे बच्चों, दैट इज 180 डिग्री. तो 180 पैदा कर दिया एम्पलीफायर ने और 180 डिग्री पैदा कर दिया थ्री सी आर कॉम्बिनेशन ने. हेंस द टोटल फेज डिफरेंस बच्चों कितना हो जाएगा, दैट विल बी 360 डिग्री. इट मीन्स दैट जिस तरह की इनपुट यहाँ पे जाएगी उसी तरह के फेज में ही आउटपुट हमारे को फीडबैक से आएगी. क्लियर, एंड देयरफॉर वी विल हैव द पॉजिटिव फीडबैक और जो हमारी डैम्प्ड ऑसिलेशंस हैं वो किसमें कन्वर्ट हो जाएंगी बच्चों, इन द अनडैम्प्ड ऑसिलेशन. क्लियर. सो नाउ एक चीज हम और करते हैं इसमें, आर वन आर टू आर ई सी ई एंड वी सी सी आर सिलेक्टेड इन सच अ वे दैट इट विल फिक्स द क्यू पॉइंट ऑफ द ट्रांजिस्टर. मतलब इसका जो ऑपरेटिंग पॉइंट है बच्चों वो एक्टिंग रीजन में फिक्स हो जाएगा. ठीक है, सो नाउ वी विल डिस्कस इट्स मैथमेटिकल स्टडी. सो नाउ व्हाट वी हैव, नाउ वी विल ड्रॉ इट्स H पैरामीटर इक्विवेलेंट सर्किट. क्लियर, तो बच्चों हम क्या करेंगे, जो हमने अभी डायग्राम साफ की है उसका हम H पैरामीटर इक्विवेलेंट सर्किट बनाएंगे. ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, एम्पलीफायर का सर्किट. एम्पलीफायर का सर्किट बच्चों किस तरह है हमारा, कुछ इस तरह का सर्किट है. दिस इज वॉट एच आई ई, दिस इज वॉट, दिस इज एच आर ई एंड दिस इज वी ओ. ठीक है, यहाँ पे बच्चों क्या होगा, हमारे पास करंट सोर्स होगा एंड उसके पैरेलल हमारे पास एक क्या होती है वन बाई एच ओ ई. ठीक है, एंड दिस इज वॉट, दिस इज एच एफ ई इन टू आई पी. क्लियर, दिस इज एच आर ई वी ओ, दिस इज एच एफ ई आई बी. क्लियर, वॉट इज द आई बी, आई बी इज द करंट विच इज going into the base of the transistor. ठीक है, इसके सामने बच्चों क्या लगाया हमने,
जो हमने एक कलेक्टर के साथ एक रेजिस्टेंस लगाई थी, दैट इज आरसी, ठीक है। उसके बाद बच्चों हमारा वही सारा नेटवर्क जो हमने एम्पलीफायर के बाद में लगाया है, दैट इज वन कैपेसिटर एंड रेजिस्टेंसेस, फर्दर अनदर पेयर ऑफ सी एंड आर, एंड देन इन द लास्ट वी हैव दिस वन, एंड दिस इज कनेक्टेड विद द बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर। सो हमने इसको यहाँ से फीडबैक करवा दिया, ठीक है। इसलिए तो दिस इज वॉट, दिस इज सी सी, और ये भी बच्चों कितनी है, सी है, ठीक है। इसको हमने कितना लिया था, दिस इज आर आर, एंड इसको बच्चों हमने लिया था आर डैश, और आर डैश मैंने कितना लिखा था, आर डैश इज आर माइनस एच आई ई, ठीक है। अगर हम बच्चों इसको ध्यान से देखें, दिस रेजिस्टेंस एंड एच आई ई दे आर इन द सीरीज कनेक्शन। अगर मैं इन दोनों की नेट रेजिस्टेंस निकालूं, दिस वन एंड दिस वन, तो टोटल रेजिस्टेंस क्या बनेगी बच्चों, एच आई ई प्लस आर डैश। आर डैश कितना है, आर माइनस एच आई ई, मतलब एच आई ई प्लस आर डैश आर माइनस एच आई ई, तो वो कितना बन जाएगा बच्चों, दैट विल बी कैपिटल आर, ठीक है। तो ये सर्किट जब सॉल्व करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा वाई वी हैव सिलेक्टेड आर माइनस एच आई ई, ठीक है। सो नाउ इन द हार्टले ऑसिलेटर वी हैव डिस्कस्ड व्हाट इज एच आई ई, इट इज इन द ऑर्डर ऑफ 1000, और एच आर ई बच्चों इट इज इन द ऑर्डर ऑफ 10^-4, क्लियर। एच एफ ई बच्चों इन द ऑर्डर ऑफ 250, और एच आर ई बच्चों इन द ऑर्डर ऑफ 10^-6, सॉरी दिस इज एच ओ ई, ठीक है। इफ दिस एच आर ई एंड एच ओ ई दीज आर वेरी स्मॉल, इफ एच आर ई इज वेरी स्मॉल, तो बच्चों हमने क्या किया था, वी कैन नेग्लेक्ट दिस सप्लाई, ठीक है। तो हम इस सप्लाई को बच्चों क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे, वी विल कनेक्ट लाइक दिस, ठीक है। और दूसरी चीज, 1/HOE इज 10^-6, मीन्स 1/HOE दैट इज इन द ऑर्डर ऑफ 10^-6, मीन्स दिस इज वेरी हाई। एच ओ ई क्या है बच्चों, दिस इज एडमिटेंस, एंड 1/HOE दिस इज रेजिस्टेंस, इट मीन्स दैट दिस रेजिस्टेंस 1/HOE, ये वाली रेजिस्टेंस इज वेरी हाई, वेरी हाई मीन्स इट विल एक्ट लाइक एन ओपन सर्किट, ठीक है। ये मैंने हार्टले ऑसिलेटर में भी एक्सप्लेन किया था बच्चों, आप वो वाली मेरी वीडियो भी देख सकते हो, ठीक है, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो दिस विल एक्ट लाइक एज एन ओपन सर्किट, ओपन सर्किट तो मतलब इसको हम यहाँ से क्या कर सकते हैं बच्चों, रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये कुछ इस तरह का नेटवर्क बन गया, ठीक है। इसमें अगर मैं आपको एक चीज़ और बताऊँ, ठीक है, तो मैं आप डायग्राम को थोड़ा सा कॉम्पैक्ट कर देता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा इधर शिफ्ट करता हूँ, तो हमारे पास क्या है बच्चों, ये चीज़ है, दिस इज, ठीक है, सेम डायग्राम है, जस्ट मैंने उसको थोड़ा सा इधर बना लिया ताकि मुझे यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जाए। एंड ये क्या था बच्चों, एच आई ई, और ये कितनी थी बच्चों, एच एफ ई इंटू आई बी, ठीक है। एक चीज़ मैंने आपको और बतानी है बच्चों, एक हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, वी हैव टू टाइप ऑफ सोर्सेज, फर्स्ट इज करंट सोर्स एंड सेकेंड इज वोल्टेज सोर्स, ठीक है। ये किस तरह का सोर्स है बच्चों, दिस इज अ करंट सोर्स, ठीक है। एक हमने आर्टिकल किया था फर्स्ट चैप्टर में, हम करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में चेंज कर सकते हैं और वोल्टेज सोर्स को हम करंट सोर्स में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। वोल्टेज सोर्स कैसे दिया जाता है बच्चों, वोल्टेज सोर्स इज गिवन बाय लाइक दिस। तो ये बच्चों किसकी रिप्रेजेंटेशन है, वोल्टेज सोर्स की, ये हमारा वोल्टेज सोर्स हो गया और साथ में एक रेजिस्टेंस होगी, ठीक है। दिस इज व्हाट, दिस इज वोल्टेज सोर्स, ठीक है। करंट सोर्स को बच्चों कैसे शो करते हैं, दिस इज करंट सोर्स एंड इसके साथ एक पैरेलल में रेजिस्टेंस लगा देती है, ठीक है। सो दिस इज द, दिस एरो रिप्रेजेंट्स द करंट सोर्स एंड ये सिनोसाइडल साइन किसको रिप्रेजेंट करता है बच्चों, वोल्टेज सोर्स को, ठीक है। सो दिस इज व्हाट, दिस इज करंट सोर्स, ठीक है।
तो उस चैप्टर में बच्चों हमने पढ़ा था कि वी कैन चेंज वोल्टेज सोर्स इनटू करंट सोर्स एंड करंट सोर्स इनटू वोल्टेज सोर्स, ठीक है। उसका फॉर्मूलेशन क्या था, अगर वोल्टेज वी है और ये रेजिस्टेंस आर है, तो अगर इसको हमने करंट सोर्स में कन्वर्ट करना है, जो रेजिस्टेंस सीरीज में है वो पैरेलल में चली जाएगी, बट इसकी अमाउंट सेम रहेगी, मतलब अगर ये आर है तो ये आर रहेगी, और अगर वोल्टेज सोर्स करंट सोर्स में कन्वर्ट होगा तो यहाँ पे करंट की वैल्यू कितनी आएगी, दैट विल बी वी बाई आर, ठीक है। मतलब क्या हुआ, सीरीज वाली रेजिस्टेंस पैरेलल में चलेगी और ये वोल्टेज सोर्स था वो करंट सोर्स में कन्वर्ट हो गया, और यहाँ पे वोल्टेज सोर्स की वैल्यू है कैपिटल वी और करंट सोर्स की वैल्यू बच्चों कैसे बनेगी, वोल्टेज डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, तो ये हमारी वैल्यू ऑफ करंट आ गई, ठीक है। अगर हम उल्टा सोचें, दिस इज व्हाट, दिस इज करंट सोर्स एंड दिस इज व्हाट पैरेलल रेजिस्टेंस, अगर हमने इसको वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करना है तो ये पैरेलल रेजिस्टेंस है वो सीरीज वाली रेजिस्टेंस बन जाएगी, और जो वोल्टेज सोर्स को बनाने के लिए हमें वोल्टेज चाहिए वो कहाँ से आएगी, दिस करंट इनटू रेजिस्टेंस, क्लियर। मतलब V बाई R इंटू आर, आर आर कैंसिल हो गए तो वोल्टेज कितनी आ गई बच्चों, V आ गई, ठीक है। सो दिस इज द मेथड टू कन्वर्ट वोल्टेज सोर्स एंड करंट सोर्स इंटू ईच अदर, ठीक है। तो इस सर्किट में अगर हम देखें बच्चों, ये हमें कौन सा नेटवर्क नजर आ रहा है, दिस इज वोल्टेज सॉरी दिस इज करंट सोर्स सर्किट, ठीक है। तो हमारे पास क्या है बच्चों, We have this kind of arrangement. ये हमारे पास एक resistance है which is RC, और ये हमारे पास एक current source है जिसकी value कितनी है बच्चों, this current source की value कितनी है बच्चों, HFE into IB, ठीक है। So current source is what? Current is HFE into IB and parallel resistance is RC, ठीक है। And I want to change this current source into the voltage source, तो हमारे पास बनेगा क्या, एक तो voltage source आ जाएगा और जो parallel वाली resistance है बच्चों वो कहाँ चली जाएगी, that will be in the series, ठीक है। अगर ये resistance RC है बच्चों तो series में भी resistance कितनी जाएगी, RC, ठीक है। और ये हमारा current source की current की value है, ये resistance है, तो voltage यहाँ पे कितनी आएगी, voltage will be the product of current and resistance which is HFE IB into RC. So in this way we can convert this current source into the voltage source, ठीक है। तो हम क्या करेंगे बच्चों, इस डायग्राम को हम चेंज करेंगे थोड़ा सा, तो हम क्या करेंगे, हम ये करंट सोर्स हटा के इसको कहाँ पे, इसकी वजह जगह पे क्या लगा देंगे, वोल्टेज सोर्स लगा देंगे, ठीक है। सो दिस इज बच्चों करंट सोर्स, तो मैं यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूं और इसकी बजाय मैं क्या लगा दूंगा, दिस इज योर वोल्टेज सोर्स, सो वी हैव दिस काइंड ऑफ डायग्राम। जो पहले रेजिस्टेंस आरसी थी आपने अपनी कॉपी पे सर्किट बनाया हुआ है वो सीरीज में आ जाएगी, और जो हमारे पास करंट सोर्स था उसको हम रेजिस्टेंस के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये बन गया HFE IB into RC, ठीक है बच्चों। तो दिस इज अवर मॉडिफाइड सर्किट इन टर्म्स ऑफ वोल्टेज सोर्स, ठीक है। तो ये आप इसको ध्यान से करना आप। सो नाउ व्हाट वी हैव, अगर मैं इसको बच्चों ध्यान से सर्किट को देखूं तो ये मुझे सर्किट क्या नजर आ रहा है, ठीक है। एंड यहां पे बच्चों हमारे पास ग्राउंडेड होता है, ठीक है, वो हम लगाना भूल गए थे। So what we have in this circuit, bachcho, what we have a voltage source and a network of C and R. We have three capacitors and a resistances pairs. And also in this case, agar hum dhyan se dekhen, to humare paas kya tha bachcho? Humare paas kuch is tarah ka circuit tha. इस सर्किट में बच्चों बेसिकली क्या है, हमारे पास जो आउटपुट ये वाली रेजिस्टेंस है आर डैश,
इसको हमने फीडबैक करवाया है कहाँ पे, इन द, इसको फीडबैक सर्किट के थ्रू हमने कहाँ पे कनेक्ट कर दिया, विद द बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर, ठीक है। और यहाँ पे करंट बच्चों कितना होता है, दैट इज आई बी, तो हमने यहाँ पे क्या लिख लिया, एच एफ ई आई बी, ठीक है। अब इसको मॉडिफाई करके हम देखेंगे, कुछ इसका थोड़ा सा इक्विवेलेंट सर्किट निकालेंगे। अगर मैं सपोज कर लूँ इस सर्किट में करंट जा रहा है मेरा आई वन, इसमें जा रहा है करंट आई टू, और इस सर्किट में करंट कितना बच्चों, आई थ्री, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखें, आई थ्री करंट जा रहा है इस वाली लूप में, दिस वन, ठीक है। इसका मतलब जो एच आई ई है उसमें भी कितना करंट जा रहा है, दैट इज आई थ्री, ठीक है। और जो एच आई ई में करंट जा रहा है, दैट इज द करंट गोइंग टू द बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर, मतलब आई बी हमें क्या दिख रहा है बच्चों, दैट इज सिंपली इक्वल टू आई थ्री, ठीक है। तो ये वाली जो वोल्टेज है हमारी आई बी, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एच एफ ई आई थ्री आर सी, ठीक है। ये मैंने इसलिए ले लिया बच्चों क्योंकि हमने, हमारे पास तीन लूप्स हैं जिसको हम सॉल्व करेंगे। इस लूप में हमने करंट ले लिया आई वन, इस लूप में आई टू, और तीसरी लूप में आई थ्री। अगर इसको हमने आई थ्री करंट दे दिया तो एच आई ई में कितना करंट जाएगा, आई थ्री, और वही करंट किसको जाएगा, बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर को, और वो होता कितना है, आई बी। तो हमने आई बी को किसका नाम दे दिया बच्चों, आई थ्री का नाम दे दिया, ठीक है। तो इसको सर्किट को हम सॉल्व करते हैं। सो नाउ व्हाट वी हैव, अगर बच्चों हम ध्यान से देखें, दिस रेजिस्टेंस एंड आर डैश दे आर इन द सीरीज कनेक्शन। आर डैश बच्चों हमारी कितनी है, दैट इज आर माइनस एच आई ई, एच आई, दूसरी रेजिस्टेंस हमारी क्या है, एच आई। हमें क्या दिख रहा है, आर डैश एंड एच आई ई आर इन सीरीज, सो नेट रेजिस्टेंस ऑफ एच आई ई एंड आर डैश कितनी होगी, आर डैश प्लस एच आई ई, आर डैश बच्चों कितनी है, आर माइनस एच आई ई प्लस एच आई, ये दोनों कैंसिल हो गए, तो नेट रेजिस्टेंस बच्चों कितनी बन गई, कैपिटल आर। मतलब एच आई ई और ये आर डैश को हटा के मैं क्या बना सकता हूँ, सिंपली इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों मेरे पास ये रेजिस्टेंस आ गई, दैट इज ओनली कैपिटल आर, ठीक है, हमने प्रूव कर दिया। सो नाउ वी विल सॉल्व दिस सर्किट। इसको मैं अगर थोड़ा सा ध्यान से बनाऊं तो मेरे को क्या नजर आ रहा है सर्किट, देखो हम देखते हैं, दिस पोर्शन इज ग्राउंडेड, हमने इसको अर्थ किया हुआ बच्चों, दिस इज ऑल्सो ग्राउंडेड, ठीक है, क्योंकि ये दोनों के कनेक्शन है आपस में और ये ग्राउंडेड है, दिस टर्मिनल इज ऑल्सो ग्राउंडेड। अगर मैं देखूं एक सर लाइन हमारी ये इस तरफ जा रही है, तो ये आर डैश इज ऑल्सो ग्राउंडेड, तो मैं यहां से इसको सीधा ऐसे भी कनेक्ट कर सकता हूं, ठीक है। तो ये हमारी सर्किट कुछ इस तरह की बन गई, एंड दिस इज व्हाट द होल ऑफ द लाइन इज ग्राउंडेड, ठीक है बच्चों। सो नाउ वी हैव थ्री सर्किट्स, दिस इज लूप नंबर वन, दिस इज लूप नंबर टू, एंड दिस इज लूप नंबर थ्री। नाउ वी विल सॉल्व दिस equations, clear? So now, using Kirchhoff's law in loop one. So this is bachcho loop number one, ठीक है। इस loop number one में क्या क्या दिख रहा है हमें, अगर मैं थोड़ा सा इसको साफ करके दोबारा से बनाऊं, this is what, this is एच एफ ई आई थ्री इंटू RC, ठीक है। इस लूप नंबर वन में बच्चों एक तो हमारे पास वोल्टेज सोर्स है, दो रेजिस्टेंसेस हैं, एक RC और दूसरी R, और एक हमारे पास कैपेसिटर है, ठीक है। अगर मैं किरचॉफ सेकेंड लॉ लगाऊं, यहां पे मैं लिख देता हूं किरचॉफ लूप रूल इन द लूप नंबर वन, ठीक है। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, समेशन ऑफ ऑल द वोल्टेजेस is equal to the summation of current and resistances. This is what? This is Kirchhoff loop rule, ठीक है, जिसको हम Kirchhoff second law भी कहते हैं, ठीक है। तो इसमें हमारे पास बच्चों voltage supply सिर्फ एक है, and इसका ये वाला terminal negative है, और this is positive.
एंड इट विल सेंड द करंट इन दिस डायरेक्शन. क्लियर? मतलब करंट हमारा कहां से कहां जाता है बच्चों? पॉजिटिव टू नेगेटिव, मतलब इस तरह फ्लो करेगा. एंड दिस करंट प्रोवाइडेड बाय द सप्लाई इज मूविंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो इसको हम क्या कंसिडर करेंगे बच्चों? पॉजिटिव और नेगेटिव? इसको हम पॉजिटिव कंसिडर करेंगे. ठीक है, मैं आपको लूप रूल्स के जो साइन कन्वेंशंस होते हैं वो बता देता हूँ. इफ करंट इज प्रोवाइडेड बाय द सप्लाई इज मूविंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन देन द वोल्टेज इज टेकन एज नेगेटिव. अगर वो बच्चों एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाएगा तो उसकी वोल्टेज पॉजिटिव ली जाती है. ठीक है, एंड करंट फ्लोइंग थ्रू द रेजिस्टेंसेस इफ दे आर फ्लोइंग इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन देन द वोल्टेज अक्रॉस द कंपोनेंट्स इज टेकन एज नेगेटिव. इफ द करंट इज फ्लोइंग एंटी क्लॉकवाइज तो वोल्टेज हमें पॉजिटिव लेनी है. ठीक है, सो नाउ व्हाट वी हैव, करंट प्रोवाइडेड बाय दिस सोर्स इज मूविंग लाइक दिस, इट मींस दैट इज इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन सो इट इज टेकन एज पॉजिटिव. ठीक है, अब बात करते हैं वोल्टेज अक्रॉस आर सी, अक्रॉस सी एंड अक्रॉस आर. ठीक है, अगर हम अक्रॉस आर सी बात करें बच्चों, ठीक है, तो इसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है? दिस इज करंट आई वन दैट इज इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन, तो ये क्या होगा? माइनस आई वन इंटू आर सी. ठीक है, नेगेटिव हमने क्यों लिया बच्चों? वोल्टेज तो आपको पता चल गया, करंट आई वन जा रहा है, रेजिस्टेंस आर सी है, तो वोल्टेज कितना होगा? आई वन आर सी. नेगेटिव इसलिए लिए क्योंकि ये करंट क्यों चल किस तरफ जा रहा है? दैट इज इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन. ठीक है, सो नाउ सेकंड वन, करंट वोल्टेज अक्रॉस सी विल बी माइनस आई टू एक्स सी बिकॉज सॉरी दिस इज माइनस I1 XC because current in the C is also clockwise. तो ये कितना हो गया? माइनस I1 XC. और XC बच्चों कितना है हमारा? 1 by Ita omega C. इसकी वैल्यू हम बाद में रख देते हैं. ठीक है, सो नाउ थर्ड कंपोनेंट इज वोल्टेज अक्रॉस दिस रेजिस्टेंस R. ठीक है, इस रेजिस्टेंस को अगर देखें, एक तो करंट जा रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में. ठीक है, वो कौन सा करंट है? लूप नंबर वन का करंट है. और दूसरा करंट बच्चों इस तरह ऊपर की तरफ जा रहा है, कौन सी लूप का करंट? आई टू है फ्रॉम द लूप नंबर टू. ठीक है, सो मैं एक चीज लिखता हूं आपको बताता हूं. फॉर द रेजिस्टेंस आर इन लूप नंबर वन, ये वाली रेजिस्टेंस which is present in loop number 1, it appears that, हमें इस तरह लगेगा कि ये जो I1 करंट है, देखो ये I1 करंट बच्चों इस तरह जा रहा है क्लॉकवाइज, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है. अगर मैं इसको साफ भी कर दूं, I1 इसको ऐसे लगेगा कैसे जा रहा है? ऊपर से नीचे की तरफ. और इसको क्या लगेगा? I2 करंट कैसे जा रहा है बच्चों? ऐसे घूमेगा, मतलब नीचे से ऊपर जा रहा है. ठीक है, बट हमें देखना है विद रिस्पेक्ट टू लूप नंबर वन, इफ करंट इज मूविंग फ्रॉम अपवर्ड टू डाउनवर्ड देन इट इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इफ करंट इज मूविंग फ्रॉम डाउनवर्ड टू अपवर्ड विद रिस्पेक्ट टू लूप नंबर वन इट इज मूविंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. सो वॉट इज हैपनिंग फॉर द रेजिस्टेंस आर इन द लूप नंबर वन? इट अपियर्स दैट I1 करंट इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंड I2 करंट इज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो ये आपको बहुत ध्यान से करना पड़ेगा. I1 बच्चों इस तरह जा रहा है, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, तो लूप नंबर वन के विद रिस्पेक्ट टू आर के थ्रू ये कैसे पास कर रहा है? क्लॉकवाइज. क्लॉकवाइज मतलब दैट इज टेकन एज नेगेटिव. ठीक है, और लूप नंबर दो का करंट जिसका नाम है आई टू, वो जा रहा है ऊपर की तरफ, और इसके अकॉर्डिंग हमें ऐसे लग रहा है वो इस तरह घूम रहा है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है. ठीक है, सो व्हाट वी हैव, वी विल कंसिडर इट्स नेगेटिव पोटेंशियल ड्यू टू आई वन एंड पॉजिटिव पोटेंशियल ड्यू टू आई टू. क्लियर?
So we have minus I1R and this is plus I2R. This is the voltage due to the current I1 and this is the voltage due to the current I2. ठीक है, तो अगर बच्चों मैं यहां पे मैंने ऑलरेडी लिख रखा है XC, बच्चों हमारा क्या था 1/ηωc. अगर मैं यहां पे वैल्यू रख दूं, दिस इज हाउ मच 1/ηωc. तो बच्चों अब क्या करते हैं, दिस इज कॉफिशियंट ऑफ I3. So we have term containing I1 and this is I3, this is I1 and this is I2. Clear? तो मैं सारी terms को बच्चों इस side ले आता हूँ, तो मेरे पास बना गया. पहले मैं I1 की terms collect करता हूँ. This is I1, this is I1 and this is I1. ये तीनों बच्चों negative terms हैं और जब उस side पे आएंगी तो हमारे पास क्या बनेगा? R plus RC from this term. प्लस 1/ηωc फ्रॉम दिस टर्म इनटू I1. मैंने I1 कॉमन निकाल लिया, ठीक है, और ये वाला फैक्टर उधर जाके बच्चों क्या हो जाएगा, माइनस I2R. ठीक है, और ये तो पहले ही लेफ्ट हैंड साइड पे है एंड दिस इज हाउ मच HFE I3 RC, दिस इज इक्वल टू 0. दिस इज फ्रॉम लूप 1. सो दिस इज माई इक्वेशन नंबर 1. ठीक है बच्चों, तो आपको ये इक्वेशंस बहुत ध्यान से बनानी होंगी, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ दिस इज अवर इक्वेशन नंबर 1. ठीक है, नाउ फ्रॉम लूप नंबर 2. ठीक है, तो मैं वापस अपनी डायग्राम को थोड़ा सा ऐसे ही बना देता हूं बच्चों, ताकि किसी को कोई दिक्कत ना आए समझने में. दिस इज I2. ठीक है, सो नाउ इन द लूप नंबर 2, जैसे हमारे पास लूप नंबर 1 में सप्लाई थी, लूप नंबर 2 में बच्चों हमें कुछ दिख रहा है, कोई सप्लाई नहीं है. तो लेफ्ट हैंड साइड तो बच्चों हमारा हो गया 0. ठीक है, कोई सप्लाई नहीं है तो इसका मतलब वोल्टेज, समेशन ऑफ वोल्टेज दैट इज 0. ठीक है, सो नाउ इन द सर्किट वी हैव 2 रेजिस्टेंसेस, दिस वन एंड 1 कैपेसिटर्स. ठीक है, अगर मैं बात करूं ये वाली रेजिस्टेंस की, तो इसमें से बच्चों कितने करंट पास कर रहे हैं? आप बोलोगे सर I2. नहीं, I2 भी पास कर रहा है और बच्चों I1 भी पास कर रहा है. ठीक है, सो ये वाली रेजिस्टेंस के लिए बच्चों I2 तो कैसे फ्लो कर रहा है? क्लॉकवाइज. और I1 कैसे फ्लो कर रहा है? एंटी क्लॉकवाइज. वो कैसे बच्चों? देखो, अगर करंट क्लॉकवाइज जाएगा तो नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा, अगर करंट एंटी क्लॉकवाइज जाएगा तो ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा. मैं इसे बना लेता हूं आपको समझाने के लिए. दिस इज R एंड दिस इज I2 एंड दिस इज I1. ठीक है, सो दिस इज I2 विच इज गोइंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो बच्चों I2 नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, और I1 वो ऐसे आ रहा है बच्चों, वो नीचे की तरफ जा रहा है. ठीक है, I2 बच्चों क्या है? क्लॉकवाइज है. ठीक है, अगर I2 क्लॉकवाइज नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है तो इस रेजिस्टेंस को क्या लगेगा? I1 जो ऊपर से नीचे जा रहा है दैट इज इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. तो ये क्या हो जाएगा बच्चों? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. इट मींस दैट वोल्टेज ड्यू टू I1 इज पॉजिटिव एंड वोल्टेज ड्यू टू I2 इज नेगेटिव. तो मैं कैसे लिखूंगा बच्चों? I1R माइनस I2R. समझ गए? क्योंकि ये एंटी क्लॉकवाइज है और ये क्लॉकवाइज है. ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट इज व्हाट? नेक्स्ट कंपोनेंट इज बच्चों सी. सी में तो करंट ऐसे जा रहा है क्लॉकवाइज, और करंट है कितना बच्चों? I2. ये तो नेगेटिव हो जाएगी, माइनस I2 सी. सी की रेजिस्टेंस बच्चों क्या आती है? 1/ηωc. ठीक है, सो नाउ अब बात करते हैं ये वाली रेजिस्टेंस की. ठीक है, वी हैव वन मोर रेजिस्टेंस. इसमें I2 बच्चों क्या जा रहा है?
clockwise. Or one more current, which is I3 from the loop number 3, that is going like this. I3, ठीक है? अब इस केस में बच्चों, this is resistance R. ये I2 कैसे जाएगा? ऊपर से नीचे, और I3 कैसे जाएगा? नीचे से ऊपर. I2 बच्चों क्या है? ये तो हमें पता है ना, that is clockwise. तो इसको क्या लगेगा? I3 हमारा क्या है बच्चों? एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है? तो इसकी वजह से जो पोटेंशियल है दैट इज नेगेटिव, इसकी वजह से जो पोटेंशियल है दैट इज पॉजिटिव, ठीक है? तो बच्चों ये क्या बना? माइनस I2R प्लस I3R, क्लियर? बिकॉज दिस इज क्लॉकवाइज एंड दिस इज एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है? तो बच्चों अगेन हम सेपरेट कर लेते हैं पहले I1 के कॉम्पोनेंट्स. I1 का सिर्फ एक कॉम्पोनेंट है, दैट इज I1R. I2 के बच्चों दिस वन एंड दिस वन, इसमें I2R मतलब नेगेटिव कॉमन आ गया. सो दिस इज 2R, इसमें भी नेगेटिव कॉमन आ गया, एंड प्लस 1 बाय आयता ओमेगा सी इनटू क्या आएगा बच्चों? I2. एंड द थर्ड कंपोनेंट इज व्हाट? I3 इनटू R, which is equal to 0, ठीक है? ये हमारी क्या होगी बच्चों? This is equation number 2, ठीक है? तो इसको हम ऊपर लिख लेते हैं फिर से. This is R into I1. आगे मैंने coefficient लिख दिया I1 का, ठीक है? और अब I2 का coefficient बच्चों. This is how much? 2R plus 1 by iota omega C into I2. प्लस थर्ड इज व्हाट? आर I3 इज 0, क्लियर बच्चों? तो दिस इज व्हाट? दिस इज आवर इक्वेशन नंबर 2. नाउ क्या करेंगे बच्चों? अब लूप नंबर 3 को सॉल्व करेंगे, ठीक है? सो नाउ इन द लूप नंबर 3 बच्चों हमें क्या दिख रहा है? वी अगेन हैव टू रेजिस्टेंसेस एंड वन कैपेसिटर. पहले ये वाली रेजिस्टेंस की बात करते हैं, रेजिस्टेंस R1. इसमें से कितने करंट बच्चों? अगेन दो करंट, एक I2 और दूसरा I3. कौन सा क्लॉकवाइज है बच्चों? हमें देखना है लूप नंबर 3 के अकॉर्डिंग. लूप नंबर 3 में I3 हमारा क्या है? क्लॉकवाइज. तो अब ये नीचे से ऊपर जा रहे हैं, ये ऊपर से नीचे, तो इसका मतलब इसको क्या लगेगा? दिस इज एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है? तो आपको ये डायरेक्शंस बड़े ध्यान से देखनी है. जैसे देखो लूप नंबर 2 में I2 क्लॉकवाइज था, अब लूप नंबर 3 को ये एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है. तो इसको ध्यान से बच्चों पढ़ना है, ठीक है? ये आप एक बार अच्छे से सीख लो, फिर आप कभी नहीं भूलोगे, ठीक है? सो नाउ इसकी वजह से करंट जो हमारा है एंटी क्लॉकवाइज है, तो वोल्टेज पॉजिटिव, इसकी वजह से वोल्टेज बच्चों नेगेटिव आएगी, ठीक है? सो नाउ दिस इज व्हाट? दिस इज I2R माइनस I3R, ओके? सो नाउ नेक्स्ट इज व्हाट? नेक्स्ट इज कैपेसिटर. कैपेसिटर में I3 बच्चों क्लॉकवाइज जा रहा है, तो नेगेटिव होगा. माइनस I3 इंटू XC, उसकी मैं डायरेक्ट वैल्यू ले लेता हूँ, दैट इज 1 बाई आइटा ओमेगा सी, ठीक है? एंड थर्ड कंपोनेंट, दिस इज नाउ ओनली R, इसमें से सिर्फ एक करंट जा रहा है विच इज I3, ठीक है? और वो क्लॉकवाइज है, तो दिस इज माइनस I3R, which is equal to 0, ठीक है? तो इसमें बच्चों अगर हम कोफिशिएंट्स सेपरेट करें, I1 का कोई कोफिशिएंट हमें नहीं दिख रहा, तो दिस इज 0 I1. I2 का बच्चों एक तो ये है, बस एक ही कंपोनेंट है हमारे पास, ठीक है? सो दिस इज R I2, ठीक है? I3 के बच्चों दिस इज I3, दिस इज I3 एंड दिस इज I3. तो नेगेटिव बाहर ले लेते हैं, दिस इज 2R प्लस 1 by iota omega C into I3 विच इज इक्वल टू 0. तो ये बच्चों हमारी आ गई थर्ड नंबर इक्वेशन, ठीक है? तो अगर हम तीनों इक्वेशंस को देखें, इसमें से हमें निकालना क्या है बच्चों? हमें फाइंड आउट करना है I1, I2 एंड I3, ठीक है? दैट वी हैव टू फाइंड आउट I1, I2 एंड I3. मतलब हमें तीन इक्वेशंस मिल गई बच्चों,
in terms of I1, I2 and I3. And we want to calculate the values of I1, I2 and I3. ठीक है? तो इसमें बच्चों हम क्या मेथड मैट्रिक्स मेथड यूज करेंगे. तो उसमें बच्चों क्या करते हैं, हम तीनों इक्वेशंस के कोफिशिएंट्स को हम मैट्रिक्स की फॉर्म में रख देते हैं. ठीक है, जैसे आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, दिस इज द कोफिशिएंट ऑफ I1, कोफिशिएंट ऑफ I2 एंड कोफिशिएंट ऑफ I3. ठीक है, सो व्हाट वी हैव आर प्लस आर सी प्लस 1 बाय आइटा ओमेगा सी दैट इज माइनस आर. ठीक है, थर्ड कोफिशिएंट है बच्चों हमारा HFE इनटू RC. ठीक है, सेकंड इक्वेशन में बच्चों फर्स्ट कंपोनेंट है हमारा R, सेकंड कंपोनेंट बच्चों माइनस 2R प्लस 1 बाय आइटा ओमेगा सी, थर्ड कंपोनेंट बच्चों हमारा है कैपिटल R. ठीक है, नाउ फ्रॉम थर्ड इक्वेशन फर्स्ट कंपोनेंट 0, सेकंड कंपोनेंट बच्चों R एंड थर्ड कंपोनेंट इज माइनस 2R प्लस 1 by iota omega c. So now we will write down. हाँ जी बच्चों, हमने क्या किया, ये 3x3 का हमें मैट्रिक्स मिला था तो हमने उसका डिटर्मिनेंट ले लिया, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो, मैंने अब डायरेक्टली लिख लिया. ठीक है, तो अब क्या करेंगे बच्चों, देखो. So now we have to solve this equation and we will find out the conclusions. हमें यहाँ पे दो रियल टर्म्स, कुछ इमेजिनरी टर्म्स भी दिख रही हैं. हम क्या करते हैं, आइटा ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देते हैं बच्चों, नीचे हमारे पास बन गया आइटा स्क्वायर, और आइटा स्क्वायर बच्चों क्या होता है माइनस 1, तो ये हमारा नेगेटिव आ गया. ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे भी हमारे पास आइटा है, ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दिया बच्चों आइटा आ गया, नीचे आइटा स्क्वायर बनेगा, तो उससे हमारे को यहाँ पे नेगेटिव साइन आ गया. ठीक है, सिमिलरली बच्चों यहाँ पे भी हमने आइटा ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे आइटा स्क्वायर बनेगा, वो पॉजिटिव हो जाएगा और ये हमारी टर्म कुछ इस तरह से बन जाएगी. ठीक है, सो नाउ वी हैव एन इक्वेशन, उसमें हमारे पास कुछ रियल टर्म्स हैं और कुछ बच्चों इमेजिनरी टर्म्स हैं. तो सबसे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में से जो जो हमारे पास इमेजिनरी टर्म्स हैं हम उनको कंक्लूड कर लेंगे. ठीक है, सो नाउ कंपेयर इमेजिनरी पार्ट्स फ्रॉम बोथ साइड्स. ठीक है, राइट हैंड साइड तो बच्चों हमें दिख रहा है जीरो है, तो हमें उसका कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है. सो नाउ ये देखो, यहाँ पे हमारे पास एक आइटा वाली टर्म है और इस टर्म की इस टर्म के साथ मल्टीप्लीकेशन है, तो इस टर्म को अगर हम ये दोनों टर्म्स के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, वी विल गेट द इमेजिनरी टर्म. सिमिलरली जब ये वाली टर्म को 4R वाली टर्म को हम इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो अगेन वी गेट द इमेजिनरी टर्म. ठीक है, तो हम सॉल्व करते हैं बच्चों. सो व्हाट वी हैव, आर प्लस आर सी एंड मल्टीप्लाइड बाय माइनस 4R बाय ओमेगा सी, तो यहां से बच्चों हमें क्या मिलेगी, इमेजिनरी टर्म मिलेगी. ठीक है, एंड सेकेंड वन दिस इज व्हाट, 3R स्क्वायर माइनस 1 बाय ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, और इधर हमारा क्या है बच्चों, माइनस 1 बाय ओमेगा सी. ठीक है, तो व्हेन वी विल मल्टीप्लाई दिस टर्म विद दिस वन एंड दिस वन, वी विल गेट द इमेजिनरी टर्म. ठीक है, इन द नेक्स्ट कंपोनेंट इज बच्चों आर स्क्वायर ओमेगा सी व्हिच इज इक्वल टू 0. ठीक है, मैंने सभी इमेजिनरी टर्म्स ले ली. अब इसको सॉल्व करते हैं बच्चों. फर्स्ट टर्म हमारी क्या बनेगी, माइनस 4 आर स्क्वायर ओमेगा सी, नेक्स्ट टर्म आएगी बच्चों माइनस 4 आर आर सी ओमेगा सी, नेक्स्ट टर्म इज व्हाट, माइनस 3 आर स्क्वायर ओमेगा सी, नेक्स्ट क्या बनेगी बच्चों 1 बाय ओमेगा क्यू सी क्यू प्लस आर स्क्वायर ओमेगा सी व्हिच इज इक्वल टू 0. ठीक है, हमें सभी टर्म्स के नीचे बच्चों क्या नजर आ रहा है, दैट इज ओमेगा सी फैक्टर. यहाँ पे ओमेगा क्यूब सी क्यूब है, सॉरी दिस इज ओमेगा क्यूब सी क्यूब. ठीक है, सो नाउ अगर हम सभी टर्म्स को ओमेगा सी से मल्टीप्लाई कर दें, मल्टीप्लाई
by omega c we get, तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, दिस इज वॉट माइनस फोर आर स्क्वायर एंड दिस इज वॉट माइनस फोर आर आर सी एंड नेक्स्ट इज माइनस थ्री आर स्क्वायर प्लस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर एंड प्लस आर स्क्वायर इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो बच्चों हमें ये चीज मिली। ठीक है, तो लिखते हैं वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, इसको इधर रख लेते हैं, बाकी सारे टर्म्स को दूसरी साइड पे ले जाएंगे। देखो दिस इज फोर आर स्क्वायर, दिस इज थ्री आर स्क्वायर मतलब माइनस सेवन आर स्क्वायर और ये है प्लस आर स्क्वायर, तो ये क्या बना माइनस सेवन माइनस सिक्स आर स्क्वायर, दूसरी साइड जाएगा बच्चों क्या बन जाएगा ये सिक्स आर स्क्वायर एंड दिस इज वॉट, दिस इज माइनस फोर आर आर सी, तो ये बनेगा फोर आर आर सी। ठीक है, तो इसको बच्चों रिवर्स कर देते हैं, दैट इज ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर विच इज इक्वल टू वन बाई सिक्स आर स्क्वायर प्लस फोर आर आर सी। ठीक है, तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं बच्चों क्या बनेगा देखते हैं। सो स्क्वायर था बच्चों यहाँ पे और नो व्हाट वी हैव ओमेगा स्क्वायर विच इज वन बाई सिक्स आर स्क्वायर प्लस फोर आर आर सी इंटू सी स्क्वायर बच्चों, तो ओमेगा हमारा क्या बना वन बाई अंडर रूट ऑफ सिक्स आर स्क्वायर प्लस फोर आर आर सी इंटू सी स्क्वायर, दिस इज वॉट बच्चों, दिस इज टू पाई एफ, तो हमारा एफ क्या बना दिस इज वन बाई टू पाई अंडर रूट ऑफ, अंडर रूट में क्या है बच्चों सिक्स आर स्क्वायर प्लस फोर आर आर सी इंटू सी स्क्वायर। ठीक है बच्चों, दिस इज वॉट, दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑसिलेशंस। अगर हम यहाँ पे एक स्पेशल केस ले लें, वी हैव वन स्पेशल केस, वो क्या है बच्चों इफ आर इज इक्वल टू आर सी कर दें तो वन क्या जाएगा बच्चों एफ इज वॉट, दिस इज वन बाय टू पाई, ये क्या बनेगा सिक्स आर स्क्वायर और ये बनेगा बच्चों फोर आर स्क्वायर, सिक्स आर स्क्वायर प्लस फोर आर स्क्वायर दैट इज टेन आर स्क्वायर और बाहर क्या आएगा बच्चों आर बाहर आ जाएगा क्योंकि अंदर है आर स्क्वायर और सी स्क्वायर भी है अंदर तो सी भी आ जाएगा और साथ में आ जाएगा बच्चों अंडर रूट ऑफ टेन। ठीक है, तो ये हमारा क्या बन गया बच्चों, दिस इज आवर रिलेशन फॉर द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑसिलेशंस। मैं इसको साइड में लिख लेता हूँ बच्चों, बाद में हम फाइनल रिजल्ट लिखेंगे। दिस इज वन बाई टू पाई अंडर रूट ऑफ, दिस इज टू पाई आर सी अंडर रूट ऑफ टेन। क्लियर, सो नाउ दिस इज वॉट, दिस इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑसिलेशंस। ठीक है, और मैं एग्जैक्ट रिलेशन भी लिख देता हूँ बच्चों, वो क्या आया था हमारा ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर विच इज इक्वल टू फोर आर आर सी प्लस सिक्स आर स्क्वायर। ठीक है, इसको भी हम यूज करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। सो नाउ वी विल कंपेयर रियल पार्ट्स फ्रॉम बोथ द साइड्स। क्लियर, अब बच्चों हमें क्या करना है, रियल पार्ट कंपेयर करने हैं। ठीक है, दिस इज आर प्लस आर सी, ये हमारा रियल कंपोनेंट है और दूसरी तरफ से बच्चों आ रहा है हमारा थ्री आर स्क्वायर माइनस वन बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर। ठीक है, इनकी मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो हमारे पास रियल कंपोनेंट आएगा, ये बच्चों इमेजिनरी ये भी इमेजिनरी, इनकी मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो भी हमारे पास रियल आएगा। दिस इज माइनस, दिस इज माइनस, दिस इज प्लस आइटा स्क्वायर, तो ये बनेगा फोर आर स्क्वायर आइटा स्क्वायर बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर। ठीक है, एंड आगे कंपोनेंट है बच्चों माइनस टू आर क्यूब एंड द लास्ट कंपोनेंट इज एच एफ ई आर सी आर स्क्वायर विच इज जीरो। ठीक है, आइटा स्क्वायर को भी बच्चों हम नेगेटिव लिख सकते हैं, दिस इज माइनस। ठीक है, सो व्हाट वी हैव, वी हैव दिस इज आर प्लस आर सी
into 3R square, and this is minus 1 by omega square C square R plus RC. ठीक है बच्चों, तो इनको मैं सेपरेट करके लिख दिया, एंड दिस इज माइनस 4 आर स्क्वायर मेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, एंड बच्चों नेक्स्ट टर्म इज माइनस 2 आर क्यूब प्लस एच एफ ई आर सी आर स्क्वायर विच इज इक्वल टू 0. ठीक है, सो नाउ व्हाट वी हैव, इन सभी टर्म्स को बच्चों हम इकट्ठा कर देते हैं, तो व्हाट वी हैव 3 आर क्यूब प्लस 3 आर स्क्वायर आर सी, और ये टर्म हमारी क्या है बच्चों, माइनस 2 आर क्यूब. ठीक है, इन दोनों टर्म्स में से बच्चों क्या कॉमन आ रहा है, 1 बाई माइनस भी कॉमन है, 1 बाई भी कॉमन है, ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, अंदर क्या बचा बच्चों, दिस इज आर प्लस आर सी. तो यहाँ बच्चों यहाँ पे ना स्केयर नहीं था, यहाँ पे था माइनस 4 आर. ठीक है, ये वाली टर्म थी तो यहाँ पे था माइनस 4 ओनली, एंड दिस इज प्लस 4 क्योंकि नेगेटिव हमारा बाहर कॉमन आ गया. ठीक है, प्लस एच एफ ई आर सी आर स्क्वायर इज इक्वल टू 0. ठीक है, तो यहाँ पे हमें वैल्यू चाहिए 1 बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, इसको उल्टा कर देते हैं, दिस इज 1 बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर विच इज इक्वल टू 4 आर आर सी प्लस 6 आर स्क्वायर. ठीक है, तो ये क्या बना बच्चों, देखो दिस इज 3 आर क्यूब, दिस इज 2 आर क्यूब, दिस इज 1 आर क्यूब प्लस 3 आर स्क्वायर आर सी, ये हमारा है नेगेटिव साइन, दिस इज व्हाट बच्चों, दिस इज 5 आर प्लस आर सी, एंड दिस इज 1 बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर, 1 बाई ओमेगा स्क्वायर सी स्क्वायर क्या बच्चों, हमारा ये वाली टर्म है, दिस इज 6 आर स्क्वायर प्लस 4 आर आर सी, एंड द लास्ट टर्म इज एच एफ ई आर सी आर स्क्वायर विच इज इक्वल टू 0. ठीक है बच्चों, तो इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या बनेगा हमारा. सो नाउ दिस इज व्हाट, आर क्यूब प्लस 3 आर स्क्वायर आर सी. ठीक है, तो यहां से बच्चों फर्स्ट टर्म बनेगी 30 माइनस 30 आर क्यूब, सेकेंड टर्म बनेगी बच्चों माइनस 20 आर स्क्वायर आर सी, नेक्स्ट बनेगी बच्चों माइनस 6 आर सी आर स्क्वायर, 6 आर सी आर स्क्वायर, और लास्ट टर्म आएगी आर सी इंटू दिस वन. ठीक है, ये क्या है बच्चों माइनस 4 आर आर सी स्क्वायर. ठीक है, नेक्स्ट टर्म है बच्चों एच एफ ई आर सी आर स्क्वायर विच इज इक्वल टू 0. तो इसमें क्या करते हैं बच्चों, ये वाली टर्म को हम लेफ्ट हैंड साइड पे रख लेते हैं, बाकी सभी टर्म्स को हम राइट साइड पे ले जाएंगे. सो पहले हम आर क्यूब वाली टर्म्स देखते हैं, दिस इज आर क्यूब एंड दिस इज माइनस 30 आर क्यूब, 1 आर क्यूब माइनस 30 आर क्यूब, ये क्या बने बच्चों माइनस 29 आर क्यूब, और दूसरी साइड जाके ये क्या बन जाएगा 29 आर क्यूब. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों आर स्क्वायर वाली टर्म, आर स्क्वायर आर सी, दिस इज आर स्क्वायर आर सी, दिस इज आर स्क्वायर आर सी, दिस इज आर स्क्वायर आर सी, और ये इसमें भी क्या है बच्चों, ये तो हमने ऑलरेडी ले ली. ठीक है, तो ये क्या बना 3 माइनस 20 माइनस 6, मतलब दिस इज माइनस 26 एंड दिस इज प्लस 20 प्लस 3, तो ये बना माइनस 23, और उधर जाके बच्चों ये क्या बना प्लस 23 आर स्क्वायर आर सी. ठीक है बच्चों, दिस इज 3 माइनस 20 माइनस 6, माइनस 20 माइनस 6 माइनस 26 एंड प्लस 3, दिस इज माइनस 23, और दूसरी साइड जाके पॉजिटिव हो गया. ठीक है, और नेक्स्ट टर्म इज बच्चों दिस इज हाउ मच, दूसरी साइड जाएगी ये 4 आर आर सी स्क्वायर. ठीक है बच्चों, सो नाउ वी विल डिवाइड विद द वैल्यू ऑफ आर सी आर क्यूब आर स्क्वायर सॉरी,
तो एच एफ ई बच्चों हमारा क्या बना 29 आर क्यूब डिवाइड बाई आर स्क्वायर आर सी प्लस 23 आर स्क्वायर आर सी डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर आर सी एंड द लास्ट टर्म इज 4 आर आर सी स्क्वायर डिवाइडेड बाई बच्चों आर स्क्वायर आर सी। ठीक है, सो नाउ इन दिस केस अगर इसको सिंप्लीफाई करके लिखें बच्चों तो क्या बनेगा, ये दिस इज एच एफ ई विच इज इक्वल टू, तो ये आर स्क्वायर हमारी ऊपर कैंसिल होगी, दिस इज 29 आर बाय आर सी प्लस आर स्क्वायर, ये पूरा फैक्ट्री कैंसिल हो गया बच्चों, दिस इज 23 प्लस लास्ट टर्म में बच्चों एक आर यहाँ से कैंसिल होगी आर सी यहाँ से कैंसिल होगी, तो ये बना 4 आर सी बाय आर। ठीक है, तो ये बच्चों हमारी बन गई कंडीशन ऑफ, दिस इज कॉल्ड एज कंडीशन फॉर सस्टेन्ड ऑसिलेशन। कंडीशन फॉर सस्टेन्ड ऑसिलेशन, ठीक है। इसमें भी बच्चों अगर हम सब एक सब केस ले लें, इफ आर इज आर सी देन व्हाट इज एच एफ ई बच्चों, ये हमारा आएगा 29 प्लस 23 प्लस 4, तो ये बच्चों कितना बन गया 23 एंड 4 27 एंड 29 दिस इज 56। मींस इफ आर इज इक्वल टू आर सी देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एच एफ ई, दैट मस्ट बी 56 इन ऑर्डर टू have the sustained oscillations, ठीक है, and this is what, this is our exact expression for frequency and this is for the subcase, clear? So now this is the complete article on the phase shift oscillators, आप इसको ध्यान से करना बच्चों, ठीक है। अगर आपको मेरे lectures पसंद आ रहे हैं please channel को like and subscribe जरूर कर दीजिए।